पाक फिजाइया के एक ऐसे ही शाहीन जिन्होंने 65 की जंग में पाक फिजाओं को दुश्मन के लिए नाकाबिल तस्खीर बना दिया। आप उनका भरपूर इस्तकबाल कीजिएगा। नाम और नाम के साथ जो एजाजात हैं उनकी तवील फहरिस्त से तशरीफ लाते हैं 65 के शाहीन एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड फारूक उमर साहब, सितारा जुर्रत, हिलाल इम्तियाज मिलिट्री, सितारा इम्तियाज मिलिट्री, सितारा बसालत, तमगा बसालत, इम्तियाजी सनद। इसके अलावा 1960 में सोर्ड ऑफ ऑनर, बेस्ट पायलट ट्रॉफी 1960, एकेडमिक ट्रॉफी 1960 एंड टॉप गन 1971 फ्रॉम फाइटर लीड स्कूल। आपके भरपूर तालियां खवातीन के साथ। Sir, thank you so much for coming and taking out time. Sir, आपकी तशरीफ इस वक्त मैसेज देना चाहता हूं यूथ को, लेट्स लव पाकिस्तान, लेट्स लिव फॉर पाकिस्तान, लेट्स डाई फॉर पाकिस्तान। In 1965, I was 24 years old. Today, I am 75 years old. But God forbid, if ever required in the future, I am ready to volunteer and fight to defend our beloved Pakistan again and again and again to the last drop of my blood. And with this, I would like to say Pakistan जिंदाबाद, पाकिस्तान सलामत रहो और हमें मौका दो कि हम तुम्हारे लिए खून का आखिरी कतरा बहा देने से गुरेज ना करें इंशाअल्लाह। और ये मेरा मैसेज है जो शहीद हैं उनकी फैमिलीज और जो नौजवान इधर बैठे हुए हैं, तो नौजवानों आपने पाकिस्तान को डिफेंड करना है, आप मेरे साथ जाएं, हम मिलजुल के पाकिस्तान का दिफा करेंगे और खून का आखिरी बूंद तक बहा देंगे। पाकिस्तान सलामत रहे, आप भी सलामत रहें। फी अमानुल्लाह, खुदा हाफिज। थैंक यू सो मच सर। Sir, thank you. स्टार फाइटर की तो आपने सुनी, लेकिन स्टार पायलट के लिए आपकी मोहब्बत और तालियां खातिन हज़रात। और अब अगर कभी मौका मिला तो फारूक उमर साहब पाकिस्तान का चीन से किताबन से तैयार करदा JF-17 थंडर फिजा में उड़ाएंगे इंशाअल्लाह। आपकी तालियां बहुत सारी। थैंक यू सो मच सर, वी लव यू।